जैसा कि आप देख रहे हैं, ये पौधा है, कटीली झाड़ी होती है जिसको हम काली बासा के नाम से जानते हैं। और इसकी बासा या बजदंती बोलें तो इसकी 3 किस्में होती हैं। एक श्वेत फूल वाली, एक पीले फूल में जिसको हम पिया बासा बोलते हैं। ये हमने काली लगाई थी 2 साल पहले। तो इसमें हमको देखना था कि किस तरह के फूल आते हैं। तो अभी हमें इसमें फूल आया तो हमने देखा इसमें भी पीले फूल आ रहे हैं, जैसा कि आप देख रहे होंगे पिया बासा की तरह। और इसकी पत्तियों में देखेंगे तो लाल रंग की आपको धारी मिलेगी।